जय शिवराज राधे हर महादेव। देखिए दोस्तों, आज दिन सोमवार है। भक्तों की देखिए कितनी काफ़ी भीड़ है। देखिए बहुत ज़्यादा भीड़ है। बाबा के प्रांगण में तो अंदर में तो और भीड़ था। थोड़ा वीडियो बनाए हैं, वो भी आपको दिखाएंगे। देखिए दोस्तों, जय शिव राधे राधे हर हर महादेव। मेरा पूजा हो गया है। हर हर महादेव, बम बम भोले। देखिए इधर निकासी द्वार है। आ रहे बाबा पूजा करवाई। सिपाही लोग किसी को जाने नहीं देता है। मुंडन वगैरह सब होता है, अभी हो रहा है। देखिए ढोल बाजा, देखिए मुंडन हो रहा है। बहुत काफ़ी भीड़ है। सुबह में 4 बजे हम लोग आए थे। पूजा हो गया है, हम लोग भी निकल रहे हैं। सीढ़ी के पास कितना भीड़ है। बहुत भीड़ है, बहुत काफ़ी भीड़ है। देखिए उतर रहा है। यहाँ चढ़ना उतरना कोई आसान काम नहीं है। बाबा का कृपा ही है कि चढ़ते हैं उतरते हैं। हर हर महादेव। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। जय